अगर आपको भी लगता है कि टॉयलेट घर की सबसे गंदी चीज है तो आप गलत हो, क्योंकि टॉयलेट से भी ज्यादा गंदा आपकी रसोई में रखा बर्तन धोने वाला स्पंज होता है। क्योंकि टॉयलेट को तो हम रेगुलरली साफ करते हैं, लेकिन एक स्पंज से महीनों तक काम चलाते हैं। और क्योंकि स्पंज हमेशा गीला रहता है और खाने की गंदगी साफ करता रहता है, इसीलिए सिर्फ 14 दिनों में वो बैक्टीरिया से फुल हो जाता है। कंपैरिजन के लिए, आपके गटर में जितने बैक्टीरिया होते हैं उससे भी कई गुना ज्यादा एक पुराने स्पंज में पाए जा सकते हैं। इसलिए अगर आप अपने परिवार की सेहत का ध्यान रखते हैं तो हर 1 से 2 हफ्ते में अपना स्पंज जरूर बदलें।